राम राम भाई सारे ना है भाई। जो आप क्या करते भाई, जो मेरे भाई है जो आर्मी की तैयारी कर रहे हैं भाई, उनके लिए बेस्ट 4 एक्सरसाइज लेके आया हूँ भाई। जिसको सांस मतलब जी जिसके भाई सांस फूलते हैं ना भाई अपना भाई, उनके सांस फूलने बंद हो जाएंगे भाई। ये अपना डाइट डूइट का भी अपना भाई पूरा ध्यान रखियो, जो है भाई अपना भाई सांस नहीं फूलने का भाई। बाकी अपना तैयारी पर बढ़िया जोर रखियो नू भाई, जितना तैयारी करते रहोगे ना उतना फ़ायदा। और कोई नहीं सोचा ना भाई ये सांस फूलने वाले भाई जिम में जाकर भाई भाई इस चीज़ की एक्सरसाइज करेंगे भाई सांस नहीं फूलने का भाई, जिम का फ़ायदा नहीं है भाई। फ़ायदा तो हो रही है जो है भाई, मैं थर्ड एक्सरसाइज बताऊंगा जो नॉन सी है भाई। इस खातर है सांस फूलने वाली डाइट में भाई शामिल कर लियो आप, जैसे छोले हो गए, बादाम हो गए, किशमिश हो गई, दाख हो गई है, और सोयाबीन हो गए, और पंजीर होगी भाई। ये चीज़ डाइट में शामिल कर लियो। और अपना भाई एक दो और है वह भाई आपका अगली वीडियो में बता दूंगा, जो डाइट के साथ होगा दूसरी भाई एक्सरसाइज है उनमें बताऊंगा भाई आपका। बस इसमें ही होगा भाई। पहली एक्सरसाइज भाई, पहली एक्सरसाइज यह है, इसका भाई सांस नहीं फूलने का बिल्कुल भी आप करोगे। ये भाई दूसरी आपको बता दो भाई। दूसरी यह है, ये अपना तीसरी भाई। यहाँ करोगे ना इसका आपका बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा भाई। जो आप करोगे एक्सरसाइज तो सांस नहीं फूलने का बिल्कुल भी। ये अपना भाई दूसरी आपका पहली भाई। तीसरी एक्सरसाइज यह थी, इससे भी बहुत बढ़िया भाई। अपना एक्सरसाइज करो और अपना सांस में दिक्कत है ही नहीं। चौथी भाई, चौथी आ रही है भाई। एक दो और बता दो भाई, एक दो और है, एक दो और कर लियो अपना बढ़िया हो जाएगी। तो भाई सांस नहीं फूलने के भाई आपके।